हेलो गाइस, वेलकम बैक टू हंसराज YT 2.0 यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है गाइस। आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ EC20 USB सीरियल UART मॉडेम किट। गाइस ये पूरी किट है और ये हमें ग्रेलॉजिक्स कंपनी से रिसीव हुई है। ग्रेलॉजिक्स से आप सेंसर मॉड्यूल, GSM मॉड्यूल, आप आर्डिनो कोई भी माइक्रो कंट्रोलर, रिले मॉड्यूल वहाँ से आप ऑर्डर कर सकते हो बेस्ट एंड चीप प्राइस में गाइस। तो चलिए गाइस, ये ग्रेलॉजिक्स का प्रोडक्ट है, इसको अनबॉक्स करते हैं गाइस और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या सामान मिलता है इस किट के अंदर। तो गाइज़ यहाँ पे मैं बात करूँ गाइज़, वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। प्लीज़ चैनल पे अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस से रिलेटेड, गैजेट से रिलेटेड अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू और बेस्ट आपको प्रोडक्ट की डिटेल की जानकारी मिलती है गाइज़। तो आप जो है भरोसा करके आप मेरे चैनल को देख के आप जो है इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स डिवाइस मंगा सकते हैं गाइज़। तो चलिए गाइज़ देखते हैं यहाँ पे गाइज़ हमें जो है तो यहाँ पे गाइज एक बार किट में देख लेते हैं कि किट में हमें क्या क्या सामान मिलता है गाइज। तो सबसे पहले गाइज एक हमारे पास में ये एंटीना है गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज, ये 4G GSM मॉड्यूल है गाइज, यानी कि जो 4G GSM उस पर 4G सिम पे वर्क करेगा गाइज। ये पहले 2G 3G वाला GSM मॉड्यूल आता था, ये इसका एक वैन एंटीना है गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज। और उसके बाद में गाइज यहाँ पे इसका एक अडेप्टर है, ये देखिए गाइज, इसको पावर सप्लाई देने के लिए ये इसका एक अडेप्टर है गाइज। और ये 12 वोल्ट 2 एम्पियर का है गाइस, आप देख सकते हो 12 वोल्ट 2 एम्पियर का है गाइस। तो ये सारा का सारा इस किट में आता है गाइस, और इस किट का भी मैं रेट आपको बताऊंगा गाइस। और यहाँ पे गाइस ये जो एंटीना होता है, ये देखिए ये वाला जो एंटीना है ये GPS एंटीना है, जो इसके साथ में ही पूरा का पूरा जो सामान है इसके साथ में आता है। और कुछ इस प्रकार से ये लग जाता है गाइस, ये देखिए गाइज, कुछ इस तरीके से आप इसको बाहर लगा सकते हैं। ये आउटडोर एंटीना होता है गाइज, क्योंकि GSM मॉडेम में अगर नेटवर्क नहीं आते हैं, क्योंकि इसमें 4G सिम लगती है, जियो की सिम भी इसमें वर्किंग करती है, तो इसको आप बाहर लगा सकते हो जिससे कि नेटवर्क आ जाएगा इस। और ये कहीं भी एक जो मैग्नेटिक है ये कहीं भी चिपक जाएगा, अगर ये लोहा है तो लोहे पर ये चिपक जाता है गाइज। देखिए जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये मेरे पास में प्लायर है, तो अगर मैं प्लायर के ऊपर इसको यहाँ पर रखूँगा तो ये देखिए गाइज, ये इस तरीके से आप इसको लोहे पे कहीं पे भी इसको आप फिट कर सकते हो। उसके बाद में गाइज यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं तो ये हमारा QC टेल का EC200 UART और मेड इन इंडिया है गाइज। ये ग्रेलॉजिक्स का जो प्रोडक्ट है वो मेड इन इंडिया है। 4G LTE सीरियल UART मॉडेम, रेलवे मॉडेम। तो गाइज इसको आप इंडस्ट्रियल IoT के लिए या कॉमर्शियल 4G LTE सीरियल UART मॉडेम है ये, इसको आप बहुत जगह यूज़ कर सकते हो गाइज। इससे आप जो है एक मैसेज भेज सकते हो, आप किसी डिवाइस को एक माइक्रो कंट्रोलर के साथ में कम्युनिकेशन करके आप जो है इसका कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत जगह काम आता है गाइज। यहाँ पे 12 वोल्ट 2 एम्पियर का DC अडेप्टर लगेगा, जो कि इसके साथ में ही आता है गाइज, ये रहा। यहाँ पे आप इस अडेप्टर को इस तरीके से यहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं पावर सप्लाई देने के लिए। मैं आपको पावर सप्लाई देके ऑन करके भी दिखाऊंगा। यहाँ पे सीरियल कम्युनिकेशन के लिए UART सीरियल पोर्ट दे रखा है, देख सकते हो आप, EC2025 UART रेलवे मॉडेम मेड इन इंडिया। और ये गाइज इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पे कुछ LED फंक्शन है, जैसे कि नेटवर्क स्टेटस, यहाँ पे मोड है, यहाँ स्टेटस है, यहाँ पावर है। यहाँ पे आपका एंटीना लगेगा, यहाँ आपका मेन एंटीना लगेगा गाइज। यहाँ पे आपका ये सिम कार्ड स्लॉट है, जहाँ की आपकी जो 4G सिम है वो यहाँ पे आपकी लगेगी गाइस। तो मैं आपको दिखाता हूँ जो 4G सिम का जो स्लॉट है उसको भी मैं निकाल के दिखाता हूँ कि आप जो है, ये देखिए गाइस, इस तरीके से ये हमारा स्लॉट बाहर आ जाएगा। यहाँ पे आप आपकी जो ये 4G सिम होती है जियो की, वो आप लगा सकते हो, क्योंकि ये 4G GSM मॉडेम है गाइस। इसमें नॉर्मल जो 2G 3G सिम है वो वर्क नहीं करेगी, जो पहले चलती थी। इसमें 4G सिम वर्क करेगी ओनली। अभी मैं यहाँ पे एंटीना भी इसमें लगा के दिखा देता हूँ गाइज़ आपको पूरा प्रॉपर अच्छे से। तो देखिए गाइज़, ये हमारा मेन एंटीना है गाइज़, इसको मैं लगा दूंगा यहाँ पे कुछ इस तरीके से, ताकि इसमें नेटवर्क की कोई इशू ना रहे, नेटवर्क पूरे प्रॉपर आए गाइज़। और ये देखिए गाइज़, ये हमारा एंटीना लग गया है इस तरीके से आप इसको। और यहाँ पे गाइज़ जो मेरे पास में एक दूसरा एंटीना है उसको भी आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पे गाइज़ ये वाला जो एंटीना है GSM वाला, इसको भी हम यहाँ पे लगा लेंगे गाइज़। ये भी यहाँ पे इस तरीके से लग जाएगा। और ये आउटडोर एंटीना है गाइज़। अगर मान लो आपका जो GSM मॉडेम है वो अगर आपका अंदर की साइड कहीं रखा हुआ है और अगर नेटवर्क नहीं आ रहे हैं, तो आप इसको अंदर वायर को बाहर लगा सकते हैं गाइज़, जिसकी वजह से आपका नेटवर्क आपका प्रॉपर लग जाएगा गाइज़।
तो यहाँ पे गाइस हमारा जो एंटीना है वो प्रॉपर यहाँ पे लग नहीं पा रहा है। कोई नहीं गाइस, इसको बाद में लगाएंगे। उसके बाद में गाइस यहाँ पे कुछ सामान है जो कि देखिए ये UART सीरियल, यहाँ पे आप देख सकते हो USB टू सीरियल है। यहाँ पे कंप्यूटर में केबल लग जाएगी जिससे कि आप कोई भी डेटा को आप आसानी से यहाँ पे देख सकते हो गाइस। तो कुछ इस तरीके से ये लग जाएगा गाइस। और यहाँ पे आपकी इसके साथ में ही मैं आपको बताता हूँ, किट के साथ में बहुत कुछ सामान आता है गाइस। ये देखिए यहाँ पे गाइस ये कंप्यूटर केबल इसके साथ में ही आती है जो कि इसको कनेक्ट करने के लिए आपके काम आएगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसको प्रोग्राम करके एक हम जो है ऑन ऑफ डिवाइस एक रिले को कंट्रोल करेंगे। तो ये सारा का सारा सामान इसके साथ में ही आता है गाइस। आप देख सकते हो बहुत बेहतरीन टाइप का ये GSM 4G मॉड्यूल है गाइस। आप देख सकते हो ये 4G GSM मॉड्यूल है गाइस। ये QC टेल EC200 UART और ग्रेलोजिस का प्रोडक्ट है गाइस। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। मैं मिलूंगा आपको किसी और नेक्स्ट वीडियो में। एक बार आपको मैं इसको पावर सप्लाई से ऑन करके दिखा देता हूँ गाइस। ये देखिए गाइस, जैसे हमने इसको पावर सप्लाई दी है तो यहाँ पे पावर LED इंडिकेशन आ गई है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्टेटस में अभी कुछ नहीं आ रहा है। जब हम यहाँ पे सिम लगा देंगे तो यहाँ पे नेटवर्क स्टेटस और यहाँ मोड ऑटोमेटिकली यहाँ पे नेटवर्क स्टेटस की लाइट ऑन हो जाएगी गाइस। तो मैं मिलता हूँ किसी और नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।